सर्दी हो, खांसी हो या हो बदन दर्द, झटपट दूर करे ये लड्डू। बहुत ही ज़बरदस्त लड्डू है। तो मैंने गैस पे कढ़ाई रखी, उसमें 1 कटोरी पोस्ता दाना डाला है, उसे भून लिया है। पोस्ता दाने के बाद मैंने पैन में निकाल लिया उसको, पोस्ता दाना को। फिर मैंने देसी घी कढ़ाई में ऐड करके उसमें मैंने ड्राई फ्रूट्स ऐड किया, बादाम, काजू, नारियल और किशमिश डाल के मैंने भून लिया है। ड्राई फ्रूट्स को मैंने काट लिया था। उसके बाद मैंने मखाना लिया, मखाने के भी पीसेस कर लिए हैं, इसको भी मैंने उसी में देसी घी में हल्का सा भून लिया है। फिर मैं उसी पैन में निकाल लूँगी जिसमें मैंने पोस्ता दाना निकाला था। फिर मैंने 3 कटोरी आटा लिया है और कढ़ाई में भून लिया है। कटोरी के साइज़ थोड़ा बड़ा था और मैंने उसे आटे को सोंधा होने तक भून लिया है। भूनने के बाद मैं एक परात में उसे निकाल लूँगी आटे को। फिर मैंने कढ़ाई में तेल डाला, उस तेल में मैंने अजवाइन, जीरा, सौंफ, हल्की सी काली मिर्च, हल्दी, इस चीज़ को मैंने मिक्सी में पीस के इसमें तेल में फ्राई कर लिया है। और हल्दी डालना ना भूले, हल्दी तो बदन दर्द को बहुत अच्छे से, जितनी ज़्यादा आप हल्दी डालेंगे उतना ही अच्छा रहेगा। मैंने अदरक डाली है, अदरक को मैंने बाज़ार से ख़रीद लिया था, उसको छील के उसको पेस्ट बना लिया और इसमें मैंने भून लिया है। भूनने के बाद मेरा भुन चुका है। फिर मैंने ड्राई फ्रूट्स और जितनी चीज़ें मैंने पोस्ता दाना, आटा, जो जितनी चीज़ें मैंने भूनी थी, सब चीज़ों को मैंने एक ही में मिक्स कर लिया है। देखिए मसाला कितने अच्छे से मिक्स हो गया है। और फिर मैंने आटे को भी उसी मसाला और ड्राई फ्रूट में मिक्स कर लिया है। मेरे पास देसी गुड़ रखा था तो मैंने उसका बूरा बना लिया है और देसी गुड़ को भी मैंने उसी में ऐड कर लिया है। देसी घी डाल दिया मैंने, जितना जब तक बनने ना लगे तब तक देसी घी डालिए। और देखिए कितने अच्छे से बंध रहा है, मेरा लड्डू बन के रेडी हो चुका है। आप भी बनाइए, बहुत ही ताकतवर लड्डू है, बच्चों को भी बहुत पसंद आएगा, आपको भी बहुत पसंद आएगा। मज़े का लड्डू है। इससे बदन दर्द, सर्दी, जुकाम बहुत ही अच्छे से दूर हो जाता है। थैंक यू।